सो गाइस आ चुके हैं एक नई वीडियो के साथ में। और आज फिर से अमित ब्लाइंड टेक्नोलॉजी पर मैं उपस्थित हो चुका हूं आप सभी के लिए कुछ इंटरेस्टिंग सा कंटेंट लेकर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग एक मज़ेदार गेम के बारे में जानने वाले हैं। और इस गेम का भैया नाम पता नहीं क्या है। गेम का नाम मेरे से नहीं बोला जाता, तो वो आप लोग खुद ही चेक कर लेना। ठीक है, गेम अब बात करते हैं इसको डाउनलोड कैसे करना है। छोटा सा जल्दी से बता दे रहा हूँ। ठीक है, तो गेम की लिंक आपको हमारे टेलीग्राम चैनल, व्हाट्सएप चैनल दोनों पर मिल जाएगी। और सबसे अच्छी बात, आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिएगा, वहाँ पर भी आपको लिंक मिल जाएगी। और अगर बाई चांस नहीं मिलती है तो टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप चैनल में तो मिल ही जाएगी। तो फिर चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ उमंग और आज अमित ब्लाइंड टेक्नोलॉजी पर वीडियो ला रहा हूँ मैं। चलो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पर जो भी नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को याद से ज़रूर दबा देना। ठीक है, और वीडियो को लाइक करके सभी तक शेयर कर देना। चलो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके, तो थोड़ा सा इसका मैं कॉन्सेप्ट आपको समझा दे रहा हूँ गेम का। तो इस गेम में आप एक बिजनेसमैन टाइप के हैं। आपको अपना जो भी आपके पास है उसको बेचना है शॉप वगैरह में। अब सबसे बड़ी बात, आपके पास है क्या, क्योंकि आप शुरुआत में ओपन करोगे तो थोड़ा आपको कठिनाई होगी। आपको समझ में नहीं आएगा कि इसको कैसे खेलना है। मैंने इसकी एक दो लेवल पार कर ली है, इसलिए मुझे पता है। तो गाइस इसमें ये होता है कि शुरुआत में आप केवल किसानी कर सकते हैं। ठीक है, आप इसमें कई चीज़ें कर सकते हैं, जैसे अंडे बेचना और शहद बेचना और भी बहुत सारी चीज़ें। एक शॉप होती है गेम में, उसमें जाएंगे तो हमें पैसे मिलेंगे। ठीक है, और वो शॉप हमारी नहीं होती। तो हमें क्या करना है, जैसे कि शुरुआत में हमें कुछ नहीं करना, 2 से 4 टोमेटो उगाने हैं। कैसे क्या करना है क्या नहीं करना है, आपको फ्री वाला काम करना है। सबसे पहले किसानी करनी है आपको। ठीक है, उसके बाद जब आप अपने प्लांट्स को उगा लेंगे, उसके बाद जब उनको आप काट लेंगे अपनी फसल को, तो आपको शॉप में बेच देना है। बस इसका इतना ही काम है। यही हर चीज़ में है, चाहे वो फिर चाहे वो हमारी शहद हो या कुछ और हो। अभी मैं दिखाऊंगा क्या क्या है। तो उस ऐप को ओपन करते हैं। ठीक है, ये वो ऐप है। मैं एक बार इसको कैरेक्टर से चेक कर लूँ क्या। फैजिन पता नहीं क्या है, नहीं बोल पाऊंगा यार। शुरुआत में आपको ये गाइड वगैरह करेगा कि कैसे खेलना है। और यहाँ पर एक दो चीज़ें और बताएगा, वो मेरे में नहीं बता रहा क्योंकि मैंने क्लियर डाटा नहीं कर रखा। ठीक है, इसको पढ़ सकते हैं आप। ठीक है, ये टॉक बैक एक्टिवेट, इसने बोला टॉक बैक को एक्टिवेट ही रखना है। हाँ, आप समय समय पर कुछ करने के लिए ऑफ या ऑन कर सकते हो। ठीक है, उसके आगे इसमें थोड़े से इसकी गाइडेंस लिखी है, देखो। ओके, देखो सबसे पहली बात, अगर आप क्या था, ठीक है, अगर आपको नेक्स्ट आइटम पर जाना है तो जैसे आप टॉक बैक पर स्वाइप लेफ्ट राइट, मतलब नेक्स्ट प्रीवियस में जाना है, तो टॉक बैक की तरह आपको, क्योंकि इसमें टॉक बैक एक्टिवेटेड है, मतलब हमारा वाला टॉक बैक एक्टिवेट है, तो आपको स्वाइप राइट लेफ्ट करना है। और कहीं जैसे क्लिक करते हैं तो डबल टैप ही करना है। ठीक है, और जब ट्यूटोरियल आ रहा होगा, हालांकि अब मेरे में नहीं आएगा, आपके में आएगा शुरुआत में, तो 2 फिंगर्स से आपको स्वाइप डाउन कर देना है। ठीक है, चलो बाकी फिर स्टार्ट करते हैं। अब देखो क्या आ गया, मेरे पास 0 कॉइन्स हैं। और देखते हैं प्रोडक्ट हैं क्या मेरे पास कोई। ओके, मेरे पास प्रोडक्ट्स हैं, मैं बाद में सेल करके दिखाऊंगा। उसके आगे ओके, चिकन कूप है मेरे पास, मैंने कल खरीद लिया था। और ये आपके में खुला मिलेगा। ठीक है, गेम खेलूंगा तो मैं ज़्यादा इस गेम के बारे में नहीं बताऊंगा। ठीक है, इसलिए अभी बता दूंगा। और ये अभी अनलॉक नहीं है, डक पॉन्ड, ये मैं बोल नहीं पाऊंगा जो भी है।
नहीं बोल पाऊंगा। बी हाइव छत्ता अनलॉक हो जाएगा दोस्तों मधुमक्खी का, जिससे आप शहद ले सकते हैं। माई ट्रॉफीज लॉक। ओके, हमें गोल्डन कैरेट ट्रॉफी मिली है। क्लिक करेंगे तो भैया क्लिक नहीं होगा, चाहे फ़ोन को तोड़ दो, ये देख सकते हो, क्लिक ही नहीं होगा। ऐसी ट्रॉफी का क्या फ़ायदा जिसको हम कलेक्ट ही ना कर सके। तो भैया ये बहुत गलत कर रहे हो। उसके आगे देखिए, ओके यहाँ पर 4000 कॉइन्स लगते हैं, पता नहीं किस चीज़ के लिए। इस बटन में टच करके देखें। गाइस यहाँ से कुत्ता भौंकने लग जाता है। चलो फिर से भौंकाते हैं इसको। तो चलो फिर गेम भी खेल लेते हैं। चलो पहले प्रोडक्ट्स ही हम लोग सेल कर देते हैं, थोड़ा कॉइन्स हो जाएंगे हमारे पास। ओके, एक कैरेट का दाम इसमें 9 कॉइन्स होता है। ओके, अब इसको बेचते हैं। ओके, कितने हैं? ओके, इसको भी बेच देते हैं। बस अब देखो, ओके हमारे पास 25 कॉइन्स हो चुके हैं। अब हम कुछ करते हैं, पहले फार्मर बनते हैं। इसमें क्लिक करेंगे, देन यहाँ पर एक न्यू प्लांट लगाएंगे। चलो एक न्यू सीड को प्लांट करते हैं। यहाँ से हम 2-4 एरियाज़ खरीद भी सकते हैं, जिसमें हम एक साथ 3-4 प्लांट्स लगा सकें। जैसे कि हम पहला वाला फ्री है, दूसरा इसको मैं अनलॉक कर सकता हूँ, इसको अनलॉक कर सकता हूँ, लेकिन इतने कॉइन्स लगेंगे जितना ये दिखा रहा है। ठीक है, तो हम इसमें करते हैं पहले क्लिक, उसके बाद इसको हम लोग अनलॉक करके दिखाएंगे। यहाँ पर हमें कुछ भी एक सीड लगानी है, जैसे कि दिखाता हूँ। ये टोमेटो लगाता हूँ। ओके, टोमेटो इज प्लांटेड बोल रहा है। कुछ देर बाद ये होगा। अब मैं गेम खेल रहा हूँ, ठीक है, अभी थोड़े थोड़े रूल समझा रहा हूँ। अब यहाँ पर हमें पानी देना है, तो हमें आगे स्वाइप करके जाना होगा। वाटर बकेट मिलेगा, हालांकि मैं तो इसको एक्सप्लोर बाय टच से खेलता हूँ ज़्यादातर। तो मैंने वाटर बकेट सिलेक्ट की, देन फिर से हमें प्लांटिंग में क्लिक करना है, इसमें टच कर देना है। ठीक है, तो इसने ये पानी में मतलब इसको पानी मिल चुका है। देखो, अब इसको सन चाहिए, सूर्य की किरणों से इसको पकाएंगे, या जो भी हो, मतलब वो वाला पकाना नहीं, जो प्राकृतिक रूप से पकता है वो करना है। ओके, अब ये हमारा पौधा बड़ा होगा। देखो बोलेगा, क्या बोलेगा सुनो। ओके, हमारा हार्वेस्ट करने के लिए रेडी हो चुका है टोमेटो। तो हम सिंपल सा इसको काट लेते हैं। ओके, अब दोबारा से हम कुछ लगाना चाहें तो हम लगा सकते हैं। ठीक है, हमारे पास एक टोमेटो बेचने के लिए हो चुका है। ठीक है दोस्तों, अब चलो क्या करते हैं हम लोग, इसको अनलॉक करते हैं। ठीक है, ओके, अब हमने एक और प्लांटिंग बाय कर ली है। अब एक साथ हम दो चीज़ें लगा सकते हैं। हम प्लांटिंग 1 में टोमेटो लगाते हैं, इसमें कैरेट लगा देते हैं। चलो, हमने 2 चीज़ें लगा दी हैं। अब देखते हैं किसको क्या चाहिए। ओके, इसको पानी दे देते हैं हम लोग। पी ले भाई तो पानी। उसके बाद अब देखना होगा हमारी गाजर का क्या हालत है, वो सॉरी गाजर का क्या हाल है। चलो, इसको सनलाइट भी दे दी और गाजर अभी तक कुछ नहीं मांग रही। ओके, एक साथ ही काटूंगा दोनों को। ठीक है, हाँ प्लांटेड तो है, मुझे पता है, लेकिन कुछ मांगे तो। ओके, इसको भी जल चढ़ा देते हैं। और अब देखते हैं, सूर्य की किरणें भी देनी होंगी, तो वो भी दे देंगे दोस्तों।
Planting 2. Carrot ready for harvest. चलो Tap to दोनों harvest. चीजों Planted को 1. काटते हैं। Planted 1. Tomato is ready for harvest. You have a good tomato crop. Plant a dipper. Planting 2. You have a good carrot crop. Plant a dipper. ओके, ये दो चीजें हमारे पास हो चुकी हैं। You need water, son. Back you have 0. Back to the farm. Button. बैक टू द फार्म किया हमने, और सिंपल सा हम लोग क्या करते हैं, चलते हैं शॉप पर। Shop. Here you can sell your. Plant a dipper. You have 2 tomatoes. Each tomato is worth 3 coins. You receive 6 coins. Plant a dipper. ओके, हमने टोमेटो को बेच दिया। You have 1 carrot. You receive 9 coins. Plant a dipper. ओके, Back to the तो farm. अब हम समझते हैं जो चिकन क्या था, Chicken coop. Take care of चिकन eggs. कूप। Plant a dipper. अब देखो यहाँ पर क्या है, मैं बताता हूँ। Head 1. It's time for you to put the head in the nest. ये नेस्ट में हमें इसको रखना होगा। Head nest. Head nest is selected. Plant a dipper. रख दिया, Head 1. Head 1. It's time for you to put the head in the nest. टच करना होगा इसमें, तब ये जाएगी। दोस्तों लगता है इसके पैर नहीं है, हमको ही सब करना पड़ रहा है। You need 15 coins to release. Head 1. You need 15 coins to release a new hen. Head 1. It's time for you to hydrate. You need 41. You need 31 coins to क्या? release a new hen. Head 1. It's time for you to hydrate your hen. ओके, हाइड्रेट बोल रहा है, Water bucket. इसमें टच करेंगे हम लोग, सिंपल सा इसको पानी देंगे अब। Head 1. ओके, देखो अब क्या आ रहा है। Head 1. Very well. Your head drank water. ओके, Head 1. Your head needs to eat. Plant a dipper. ये ईट दिखा रहा Head है, feed. ये पता नहीं क्या होता Head feed is selected. Head 1. है। इसको दे देते हैं जो भी है। उसके बाद अब साउंड सुनना दोस्तों, 3, 2, 1। The head has just laid an egg. Double tap to collect. Plant a dipper. दोस्तों काफ़ी इंटरेस्टिंग सा साउंड है। इस एग को हम लोग बेच देते हैं। Back to the farm. Plant a dipper. Shop. Plant a dipper. You have no products to sell. It's time to work a little harder. ये क्या हुआ दोस्तों, Plant a dipper. ये हमारे साथ क्या हुआ। Plant a dipper. Head 1. The head has just laid an egg. Double tap. Head 1. Okay. The head has been collected. Plant a dipper. चलो Back to अब बेचते हैं इसको। shop. Here you. Plant a dipper. You receive 4 coins. Plant a dipper. ओके, Back to the. Plant a dipper. अब हमारे पास Shop. कॉइन्स Here you कितने can हो sell your गए, products. You have 19 coins. 19 कॉइन्स हैं हमारे पास। ठीक है दोस्तों, तो चलो फिर कुछ और करते हैं इसमें। Shop. Chicken coop. Planting. Duck pond. Get 200 coins to unlock. ओके, बाकी अभी हमारे पास कुछ अनलॉक्ड नहीं है। Planting. Become a super farmer. एक बार प्लांटिंग में 1-2 चीज़ें बची हैं, उनको जल्दी जल्दी लगा के दिखा दे रहा हूँ। ठीक है, Choose a seed to grow. Pumpkin seed. पंपकिन सीड को लगाएंगे, 3 कॉइन में लगी है। You have planted 1. Pumpkin is planting 2. Plant choose a seed. Pumpkin seed. 3. Eggplant seed. 4. ये coins. 4 में लगेगा, You planted दोनों को eggplant लगा seed. दिया। ठीक है, You have planted 1. Pumpkin is planted. ओके, अभी किसी को कुछ नहीं चाहिए, इसमें हम वाटर बकेट से पानी दे सकते हैं और सनलाइट दे सकते हैं। ठीक है, तो अब देखते हैं क्या होगा। It's time for you to water the seed. Plant a dipper. प्लांटिंग 1 को चाहिए, Water bucket. Water bucket is selected. Plant a dipper. Planting 1. दे दिया, और देखते हैं कि हमारा प्लांट Planting 1. Your seed needs sun. Plant a dipper. Sun. कितनी देर में Sun is selected. उग के, Planting 1. Your seed उग needs के sun. मतलब तैयार होता है। ठीक है, Planting 2. It's time for you to water the seed. Plant a dipper. ओके, इसको भी पानी देना Water होगा। bucket. Water bucket is selected. Planting 2. It's time. Planting Okay. 1. Pumpkin is ready to harvest. हमारा Time to harvest. कद्दू Plant a dipper. दोस्तों तैयार हो चुका है। Sun. Planting 2. Your seed needs sun. Plant a dipper. सन देंगे, Planting 2. ओके। ये जो भी प्लांट है पता नहीं, इसको भी हम लोग तैयार कर Planting लेते 2. हैं। Eggplant is ready for harvest. Double tap to harvest. Plant a dipper. You have a good eggplant harvest. Plant a dipper. Okay. Back to the farm. Button. बैक Rainbow करके, dialog. ये क्या आ गया दोस्तों, Exit dialog. 2 finger pull down or click to return. ये देखो दोस्तों, ये आ चुका हमारे सामने ट्यूटोरियल। Back to the farm. Rainbow sheet dialog. Planting 1. Pumpkin is ready to harvest. Double tap. You had a good planting 2. Plant a new seed. Back to the. Plant a dipper. चलो Shop. दोनों को बेचते हैं और कॉइन्स कमाते हैं। You have 1. You have. क्या हो गया You received दोस्तों, 7 coins. Plant a dipper. You have. You have no egg. You have 0 pumpkin. Okay. Each pumpkin is worth. Back to the. Plant a dipper. तो ये एक इंटरेस्टिंग सा गेम है, हालांकि इसमें 2-3 टैब्स भी हैं, दिखा दे रहा हूँ। Tutorial and setup button. Review the game's introduction. ट्यूटोरियल्स एंड सेटअप है, Credit button. क्रेडिट, Donation button. Donation. Quit game button. क्विट गेम, इसमें टच कर देते हैं हम लोग। Home. बस, तो ये एक इंटरेस्टिंग सा गेम था। टॉप बैक को ऑफ कर ले रहा हूँ, तभी स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑफ कर पाऊँगा। हाँ, तो ये काफ़ी मज़ेदार गेम हो जाता है आप सभी के लिए। कैसी लगी वीडियो कमेंट में ज़रूर बताना। आप लोग इस गेम को खेलो, इन्जॉय करो, और अगर कुछ और परेशानी आ रही है तो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में, तो आपको उसका हल दे दिया जाएगा। बाकी जो भी चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पर सिलेक्ट कर लेना। ठीक है, चलिए फिर वीडियो को हम लोग
यहीं पर करते हैं ख़त्म।